الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والى مدين اخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينه من ربكم فاوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس اشياءهم وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا محترم حاضرین گزشتہ جمعہ سے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ان کی دعوت اور خاص طور سے وہ پہلو جسے قرآن مجید نے پیش کیا ہے ہم اس پر نگاہ ڈال رہے ہیں میں نے تمہیدی طور پر کچھ باتیں عرض کی تھیں کہ تربیتی نقطۂ نظر سے عبرت و نصیحت کے لیے انبیاء کرام علیہ السلام کا واقعہ بڑی اہمیت کا حامل ہے اور اسی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں ان تفصیلات کو پیش کیا جن کی ہم کو ضرورت تھی۔ انبیاء کرام علیہ السلام کے واقعات جو قرآن اور حدیثوں میں بیان کیے گئے ہیں اس کے اور بھی کئی پہلو ہیں، جیسا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم یہ جانتے ہیں کہ آپ امی تھے، آپ نے کہیں سے تعلیم حاصل نہیں کی تھی دنیاوی اعتبار سے، اس کے باوجود آپ کا بہت سارے غیب کے امور کے ساتھ ماضی کی ایسی خبریں پیش کرنا، واقعات بیان کرنا جو آپ کے زمانے سے سینکڑوں صدیوں پرانے، سینکڑوں سال صدیوں بلکہ بعض ہزاروں سال پرانے، ابتدائے خلق دنیا کے آغاز کے متعلق خبریں دینا اور بالکل صحیح صحیح خبریں دینا جس پر کسی کو اعتراض کی گنجائش نہ ہو، کوئی اعتراض کرے تو بعد میں وہی غلط ثابت ہو، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بطور انسان ممکن نہیں تھا۔ یہ آپ کی نبوت و حقانیت کی دلیل ہے کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، تبھی تو اللہ کی جانب سے یہ صحیح صحیح خبریں دے رہے ہیں۔ تو ان واقعات میں ایک پہلو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کے دلائل، ایک دوسرا یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعوت دے رہے ہیں اہل مکہ کو جن کے سامنے یہ واقعات پیش کر رہے ہیں، وہ آپ کی مخالفت کر رہے ہیں، آپ کو طرح طرح سے ایذا رسانی کے ہتھکنڈے استعمال کر کے ستا رہے ہیں اور جو ان سے بن پڑا وہ کرنے کی کوشش کی، یہاں تک کہ قتل کی دھمکیاں دی، قتل کی کوششیں کی، جنگیں کی، مخالفتیں کی، آپ پر ایمان لانے والوں کو ستایا، ان کے لیے عرصہ حیات تنگ کیا، مختلف قسم کی دھمکیاں دی۔ یہ صورتحال ایک انسان کے لیے کبھی کبھی پریشان کن ہوتی ہے، تکلیف دہ ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان واقعات کو ذکر کر کے گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تسلی کا سامان فراہم کیا کہ آپ سے پہلے انبیاء کرام علیہ السلام بھی ایسے حالات سے گزر چکے ہیں، ان پر ایمان لانے والوں کو بھی ایسے دکھ جھیلنے پڑے۔ یہ بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی دور میں اپنے بعض صحابہ سے بھی کہی، حتی خباب وغیرہ نے جب آ کر شکایت کی کہ اللہ کی مدد نہیں آتی، آپ دعا کیوں نہیں کرتے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کی دیوار میں لیٹے ہوئے تھے، اٹھ بیٹھے اور کہا کہ تم لوگ عجلت کرتے ہو، تم سے پہلے لوگ ایسے بھی تھے کہ ان کے سر پر آرا چلا کے جسم کو دو دھڑوں میں تقسیم کر دیا گیا، لوہے کی کنگھیوں سے گوشت اور ہڈیاں جدا کر دی گئی، لیکن وہ اللہ کے دین پر قائم و دائم رہے۔ ان واقعات کا حوالہ دے کے موجودہ دور کے لوگوں کو تسلی دی جا رہی ہے، تو گویا اس میں اہل ایمان کے لیے تسلی ہے، اہل کفر کے لیے دھمکی ہے، اور یہ بہت بڑا سبق ہے۔ یہاں یہ بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی نفسیات مزاج سچائی کا ساتھ دینے، سچائی کی مخالفت کرنے کے سلسلے میں ہر دور میں قریب قریب رہا، یکساں رہا،
और अल्लाह तबारक व तआला ने इन वाकयात में यही बताया कि जब अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम ने आसमानी वही के जरिए से दावत हक लोगों के सामने पेश की तो एक तबका मानने वाला हुआ, एक तबका मुखालफत करने वाला। मानने वालों की नफ्सियात मिजाज क्या रहा, वो बज़ाहिर कमजोर रहे, वो बज़ाहिर टूटे फूटे नजर आते हैं, और मुखालफत करने वाले बज़ाहिर ताकतवर नजर आते हैं। हक की मुखालफत करने वाले जो है उछल कूद करते हुए नजर आते हैं, उनके पास हुकूमत है, ताकत है, दौलत है, समाजी रसूख है और बहुत बहुत सारी दूसरी चीजें हैं, लेकिन अंजाम कार उनका गलत होता है जो अहले बातिल होते हैं, जो नबी के मुखालिफ होते हैं, सच्चाई के खिलाफ जाते हैं। और जो नेक साले हैं, अगरचे वो कुर्सी की जिंदगी गुजारे तकलीफ और सब्र और इस्तेकामत के तरफ मजबूर हो तकलीफ उठाते हुए, लेकिन अंजाम खैर का उन्हीं के हक में। दुनियावी एतबार से बज़ाहिर हमें नजर ना आए, लेकिन आखिरत में तो उन्हीं को कामयाब होना है। ऐसे और भी कई इबरत और नसीहत के पहलू हैं। हमने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का वाकया जो सूरह आराफ, सूरह हूद, सूरह शुआरा और कुरान में तकरीबन जैसा कि पिछले हफ्ते बयान किया कि 11 मकामात पर उनका तस्किरा है। क्यों? ये हमारे दर्स और इबरत के लिए। यहां फिर से मैं आयत को दोहराता हूं, इसकी कुछ तर्जुमे में कुछ इससे गुजरे कि वह इला आदिन व इला मदयन साहू शुएबा, कि हमने मदयन की तरफ उनके भाई, नस्ली एतबार से, कौमी एतबार से भाई, खूनी रिश्ते से नहीं कि हर एक के भाई हो। हाँ, हर नबी अपनी कौम में मबूस होता है, तो कौम का फर्द है, बशर है। मदयन के लोगों में मदयन वगैरह की भी तफसील बयान हो चुकी है। शुएब को हमने भेजा, शुएब अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर, वइला मदयन अखाहुम शुएबा काला या कौम इबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरु, उन्होंने कहा कि ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई दूसरा माबूद बरहक है ही नहीं। हाँ, लिहाजा या कौम इबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन, लिहाजा सिर्फ उसी की इबादत करो। इससे पता यह चला कि कौम शिर्क में मुब्तला थी। सबसे बड़ी गुमराही, सबसे अव्वलीन चीज शिर्क है, और अगर किसी के अकीदे और अमल में शिर्क है तो दाई का काम यह है कि सबसे पहले शिर्क पर जर्ब लगाए, उसकी इस्लाह करें, तौहीद की तालीम दे। देखिए, अंबिया का तरीका है, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। मैं अक्सर आजकल हमारे यहां तकाबुल और मुख्तलिफ अहले हक सही मनहज वाले और अहले बिदत गलत मनहज वालों के दरमियान मुआजना चलता है। हमको जरूरत है ना, अल्लाह के रसूल ने कहा मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, एक निजात पाएगा, सब जहन्नम में जाएंगे। तो अब जो जहन्नम में जाने वाले उनके तरीके से हमें बचना है या नहीं बचना है, अपने घर वालों को बचाना है या नहीं, तो तहकीक करनी पड़ेगी। तो कैसे करेंगे? जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसूल जाब्ते बयान किए हैं उसको सामने रखकर हम देखेंगे कि कौन अहले हक है, कौन हक से हटा हुआ है। तो उनकी बहुत सारी निशानियों में से एक निशानी अहले हक की यह है कि उनकी दावत का मरकज, बुनियाद, खुलासा, असल तौहीद होती है। आज आप जितनी दावतें, जमातें काम कर रही हैं, रूए जमीन पर गौर करें, कोई तंज व तारीफ की बात नहीं, अल्लाह तबारक व तआला का बहुत चीखता चिल्लाता वाज़े हक है। ये हक की पहचान करने के लिए आप नजर डालें, जायजा ले तो नजर आएगा कि रूए जमीन पर आज जितनी भी जमातें दीन और दावत का काम कर रही है, तौहीद को बुनियाद बनाने वाले सिर्फ आपको अहले हदीस और सलफी नजर आएंगे। ये नबियों का तरीका है। कोई हुकूमत में तौहीद की बात करता है, अवाम में, आम हालात में नहीं। कोई फजाइल की बात करता है, कोई बुजुर्गान दीन की बातें करता है, कोई बात करता है, तौहीद कहीं जिमनी तौर से आ जाती है। और ऐसे मशायख जो जाहिल लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, आप उनसे तौहीद और शिर्क की तारीफ, तौहीद की किस्में, शिर्क की किस्में पूछे नहीं बयान कर पाएंगे आम तौर से, क्योंकि उनकी दावत का वो मरकज है ही नहीं। ये छोटी मोटी बात नहीं है, गौर कीजिए, जायजा लीजिए। अंबिया की दावत ये है, अंबिया से बढ़कर कौन सच्चा हो सकता है, किसका मनहज और तरीकाकार सही हो सकता है? जो अंबिया के मनहज पर है वही हक पर है। तो हज़रत शुएब की पहली तालीम, तमाम अंबिया की पहली दावत यही है, वलकद बअसना फी कुल्ल उम्मतिर रसूला। कुरान का इरशाद सूरह नहल में फरमाना है कि हमने हर उम्मत में रसूल भेजा। क्या भेजा, क्या दावत थी? अन इबुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत। सबकी तालीम ये कि अल्लाह की इबादत करो और तागूत से, बुत से, गैरुल्लाह की जिनकी इबादत की जाती है उससे बचो। मैं आगे बढ़ रहा हूं। हज़रत शुएब अगला जुमला कह रहे हैं, दूसरी तालीम,
قد جاءتکم بینۃ من ربکم, تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی جانب سے بینا دلیل آ چکی. یہ اگرچہ پچھلے ہفتے ترجمہ کر چکا, ایک گوشے کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ دین کو اختیار کرنے کے لیے یہ مزاج دیا جا رہا ہے قرآن سے کہ آپ کو دین مذہب کی کوئی بات اگر ماننی ہے نا تو دلیل کی بنیاد پر مانو. یہ انبیاء کہہ رہے ہیں کہ بینا, بینا کسے کہتے ہیں, بالکل روشن صاف واضح دلیل جس کے آ جانے کے بعد کوئی شک شبہ نہ ہو. ابھی دن ہے, اس دن کے سورج روشن ہے, دھوپ نکلی ہوئی ہے, اجالا ہے, اس پر کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے, بدی ہی بات ہے. ہر شخص فوراً دیکھتے ہی کہہ دے گا دن کا وقت ہے, رات نہیں ہے, بالکل واضح. یہ بین دلیل ہے, روشن دلیل. شعیب علیہ السلام میں تمہارے پاس میں جو بات کہہ رہا ہوں, دعوت دے رہا ہوں, تو یوں ہی خالی خولی نہیں بول رہا ہوں, ایسے ہی لوگ تم کو دعوت نہیں دے رہا ہوں, تمہارے پاس دلیل آ چکی ہے. میں جو بات پیش کر رہا ہوں اس کی تصدیق کرنے کے لیے تم اس دلیل کا جائزہ لو. تو باتیں کسی کی قبول کی جاتی ہے یا رد کی جاتی ہے تو کس بنیاد پر؟ اتنے بڑے مولانا نے کہا, اتنے لوگ مانتے ہیں, اتنے لوگ کرتے ہیں, یہ دلیل ہے؟ نہیں. انبیاء کرام جب مبعوث ہوئے, دعوت دی تو اکیلے تھے, پوری قوم ایک طرف, تو اکثریت شرک پر ہے, کفر پر ہے, اور اقلیت توحید پر ہے. کیا اس بنیاد پہ آپ یہ کہیں گے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے تھے, شعیب علیہ السلام ابتدا میں اکیلے تھے, تو یہ غلط تھے, ان کی تعداد کم تھی؟ تو ہم بہت سارے لوگ دین کے معاملے میں اس غلط فکر کے شکار ہیں کہ جو زیادہ لوگ مان رہے ہیں, یا بس کسی بڑے عالم نے, جس کو بڑا عالم کیسے, آپ نے کیسے مانا کہ یہ بڑا عالم ہے؟ ایک سوال ہے میرا. ہم بہت سے لوگوں کہتے ہیں کہ یہ بڑا عالم ہے, کسی کو کہتے ہیں چھوٹا عالم. آپ کو کیسے پتا کہ یہ چھوٹا عالم ہے؟ آپ تو عالم نہیں ہے. ایک عام آدمی جو علم اور علمی گہرائیوں سے ناواقف ہے, کیا وہ ججمنٹ کرے گا کہ یہ عالم چھوٹا ہے یہ بڑا ہے؟ عام طور سے کیسے ہوتا ہے, جس کی شہرت ہو گئی. آج کل ہمارے یہاں نوجوانوں کے یہاں ٹرینڈ چلا کہ ٹی وی چینل پہ جو آ گیا, ہاں, واٹس ایپ پہ اور اس پہ سوشل میڈیا پہ اور کیا کیا ویب سائٹس ہیں چینلز پہ جو آیا, اور اس کے ویورز لائک کرنے والے اور فلاں اور فلاں کیا کیا اصطلاحات ہیں, اس کی جتنی بڑی تعداد اتنا بڑا عالم. ہمارے یہاں نوجوانوں کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جو باطل پرست ہیں, جو گمراہ کرنے والے, جن کو تیار کیا جاتا ہے یہود نصارہ روافض کے ایجنڈے کے مطابق, جو مسلمانوں میں شبہات, فتنے, خرابیاں, غلط باتیں, قرآن و حدیث پر اعتراضات, قرآن و حدیث میں شک و شبہات پیدا کرنے والی تقریریں کرتا ہے نا, اس کے ویورس, اس کے لائک کرنے والے زیادہ ملیں گے آپ کو, کیونکہ وہ منظم طریقے سے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے ہی کر رہے ہیں. لہذا دکھایا جاتا ہے کہ اس کو بہت سے لوگ پسند کر رہے ہیں. نوجوان دیکھتا ہے اس کے 800,000 اس کے ویورس ہیں, تو ہم بھی دیکھیں سنیں اس کو, اب اور تعداد بڑھا رہے ہیں اور نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں, حالانکہ وہ جاہل ہے, ہم نے اسے بڑا بنا دیا, عالمی سطح پر مشہور بنا دیا. ایسے کتنے نام میں نام لوں. خیر یہ ضمنی بات تھی. تو یہاں حضرت شعیب علیہ السلام دعوت میں کہہ رہے ہیں کہ تمہارے پاس تمہارے پروردگار کے پاس طرف سے بینا, رب کی طرف سے آئی, میری طرف سے نہیں, بینا واضح دلیل آ گئی. دعوت کا انداز دیکھیے کہ دلیل سے دعوت دی جائے. ہمارے یہاں جاہل لوگ دعوت کا کام کرنے کے لیے آج کھڑے ہو جاتے ہیں. دلیل ہونا چاہیے, قرآن حدیث کا علم ہونا چاہیے, اور پھر قرآن و حدیث کے علم کی بنیاد پر کسی کی بات کو رد کیا جائے یا قبول کیا جائے. جاءتکم بینۃ من ربکم, دلیل آتی ہے رب کی جانب سے, اور یہ رب کی ربوبیت ہے. دیکھیے رب کا لفظ استعمال, من اللہ نہیں کہا, پروردگار ہے, جو کھانے پینے کا انتظام جس نے ہمارے لیے کیا وہی رب ہے نا. ہوا ہم کو کھانا دیا, پانی دیا, سانس لینے کے لیے ہوا دی, پہننے کے لیے, تن چھپانے کے لیے کپڑا دیا, اور نہ جانے کیا کیا نعمتیں دی. اسی نے یہ بینہ بھی دی ہے, اسی نے نبی بھی دیا, اسی نے قرآن اتارا, اسی نے دین دیا, تو وہی پروردگار ہے. اس کی پروردگاری کا حصہ ہے کہ جیسے کھانا پانی دیا ویسے تمہارے لیے ہدایت دی, دلیلیں دی, سچائی تھی, تمہارے پاس آ چکی ہیں. اللہ آگے کہتے ہیں شعیب, فَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ, لہذا تم ناپ اور تول میں کمی نہ کرو, ڈنڈی نہ مارو. اس پر تھوڑی سی گفتگو پچھلے ہفتے ہو چکی. ناپ تول میں کمی قوم شعیب کا ایک گناہ تھا جو عام تھا, شرک, اور شرک کے بعد یہ ایک مالی طور سے خیانت, بے ایمانی اور بددیانتی کا طریقہ.
नाप तौल में कमी करना, मैंने बताया था कि इसको अगर हम तफसील में जाएं तो इसकी बहुत सी शक्लें बनेंगी। चूंकि पहले तराजू से ही तौला जाता था, नाप से तौला जाता था, तो ये दो बातें कही। अब और भी बहुत सारी, जैसे मैंने बताया कि दूध में अगर पानी मिलाया जाए, पेट्रोल में अगर कोई और चीज मिलाई जाए, खाने के तेल में अगर कोई और चीज मिलाई जाती है, सोने में पीतल मिलाया जाए, किसी और चीज में कोई मिलावट करके आप बेच रहे हैं और उसके बाद ये कहते हैं कि ये सोना है जबकि उसमें दूसरी चीज भी है, तो आपने मिलावट की है। ये नाप तौल में जो हक है उससे कम दिया दूसरी चीज मिलाकर, ये तफ़सील है। और कुरान ने कहा वैदुल मुतफ़िफ़ीन, ये पिछले हफ्ते मैंने बयान किया है, उस तफ़सील में मैं सिर्फ ये उजागर करना चाहता हूँ कि किसी कौम में अगर नाप तौल में कमी का मिजाज आता है, इसका मतलब ये कि उसमें माली इन्हिराफ आया, माल के ताल्लुक से बददियानती और खयानत का पहलू पैदा हुआ। और आज के माहौल में कौम शुएब का ये गुनाह, उनकी ये गुमराही, हज़रत शुएब की जो दावत है वो हमारे समाज और माशरे के लिए बहुत बड़ी जरूरत है। इसलिए कि आज हमारे यहाँ नाप तौल में कमी, दूसरों के माल को हड़प करने का मुख्तलिफ तरीके से नया नया ढंग, नया नया मिजाज पाया जाता है। और ये बात अल्लाह ने जो बयान की कि अगर कौम शुएब अपने इन गुनाहों के पादाश में गिरफ्तार आजाब हुई तो हम और आप बच जाएंगे, नामुमकिन। अल्लाह का कानून बदलता नहीं, वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाह तब्दीला, बार बार सुनते हैं जानते हैं, आज जान कर लोग अनजान है, मालूमात बहुत है अमल नहीं है, जबान पर है दिल में नहीं है। अच्छी बातें, दीन की बातें, कुरान और हदीस की बातें, हम देखिए मामलात में कितनी खराबी, कौन से पहलू पर जो बददीन है, बेदीन है, दीन से दूर है, उनकी बात छोड़िए, जो दीनदार कहलाने वाले लोग हैं आज माली एतबार से, हमारे यहां जुमला कहते हैं कि जिसकी दुम उठाओ गोबर नजर आता है, लेन देन में, हिस्से बकरे में। कल कुछ हमारे यहां मजलिस में गुफ्तगू हो रही थी तो मैं ये बात थी कि कई जब दीन आता है, दीनदारी आती है, तो आदमी लोगों का हक देता है। अगर आपके हमारे दिल में दीनदारी होगी ना, तो हम अल्लाह का हक अदा करने की कोशिश करेंगे अपनी ताकत के मुताबिक, रसूल का हक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर बंदों का हक, उसमें माँ बाप के हुकूक, भाई बहनों के हुकूक, दूसरों के हुकूक, फिर उसके अलावा जैसे जैसे हक बनते जाते हैं, तिजारत में, पड़ोस में, ताल्लुकात में, हर हकदार का हक देता है। अगर दीन आया तो हक अदा करता है बंदा। लेकिन आज हमारे यहाँ क्या मामला चल रहा है कि दीनदारी लोग इख्तियार करते हैं लोगों का हक मारने के लिए, बतौर गिलाफ और पर्दे के तौर पर, लोगों का हक मारने में, कुछ फजीलत पे दो रकात ये पढ़ने में, इतनी मरतबा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने, साफ साफ बहन का हिस्सा खा के बैठे हैं, भाई का हिस्सा दबा कर बैठे हैं, लोगों का हक मार कर बैठे हैं। वो हकदार जो है वो बेचारा परेशान है, दर दर की ठोकरें खाता, कुरान हदीस की तालीमात उसको उसके ऊपर असर ही नहीं करती, जो दीनदार बना फिरता है, लोगों का हक मारता है, बेईमानियां करता है। हिस्से बकरे में हक मारना, सूद ब्याज का लेन देन करना, स्कूल कॉलेज है तो वहां रिश्वत लेना डोनेशन के नाम पर और न जाने क्या क्या लेना, नौकरी लगाने के लिए पैसा लेना, फला काम करना है तो इसके लिए पैसा, फला काम करना है तो उसके लिए खर्च करना जरूरी, हर तरफ से लोग चूस रहे हैं दुनियादारी में, फर्क है, और फिर दीन और जन्नत भी हाथ से छोड़ते नहीं है। कमाल यही है, सारी दुनियादारी और गलाजत के बाद साफ शफाफ और दीनदार। कौम शुएब का ये मामला था, लेकिन वो लोग खुलकर कहते थे कि हम ये डंडी मारते हैं। आजकल डंडी मारने वाला डंडी मारता है, चोरी करने वाला चोरी करता है, रिश्वत लेने वाला, कमीशन खोरी करने वाला, बेईमानी करने वाला, खयानत करने वाला, अमानतों में फुर्द बुर्द करने वाला, कौम के पैसों का गलत इस्तेमाल करने वाला, ये सब कुछ करता है। और उसके बाद सुफीद पोश, नेक सवाले दीनदार बैठे तो ऐसी तकरीर करेगा कि आप सोचेंगे कि वाकई इससे ज्यादा जानकार और इससे ज्यादा दीनदार कोई है ही नहीं। चारों तरफ बिखरे हुए हैं, कोई एक दो की बात नहीं कर रहा हूं, किसी एक दो पर दो चार पर मैं कोई तंज वंज नहीं कर रहा हूं, ये समाज की बीमारी है और इसी बीमारी ने हमको मुख्तलिफ किस्म के अजाब में घेर रखा है। ये जो हमारे यहां आजकल चल रहा है, बच्चे और नौजवान नशे के शिकार हो रहे हैं, जेना बदकारी आम हो रही है, कत्ल हो रहा है, छोटी छोटी बातों पर झगड़े, गैंग वार, फिल्मी कल्चर, हाँ, इस एक हफ्ते में, दो हफ्ते में हमारे यहां दो तीन कत्ल की खबरें छपी, और छोटी छोटी कहीं लेन देन पैसे का लेन देन, कहीं कोई दूसरा इश्क और मुआशिके का मामला, ये भी अजाब है।
एक दूसरे को कत्ल करना वायद सरुल हरज कयामत की निशानियों में अल्लाह के रसूल कि कत्ल बढ़ जाएगा। अब कत्ल बढ़ा, अल्लाह के रसूल ने एक जुमला दो लफ्ज का कहा है यक सरुल हरज। सहाबा ने पूछा हरज क्या है, तो कहा अल-कत्ल अल-कत्ल। कत्ल बढ़ने की कितनी वजूहात है वो सब आ गई इसमें। ये पूरे समाज का एक नक्शा खींच दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमले में। नतीजे की बात आपने फरमा दी, ज़िना आम होगा, कत्ल आम होगा। अब ज़िना आम होने के लिए बेपर्दगी और न जाने क्या क्या जो आलात और लोग मोबाइल और फला इस्तेमाल करके जो ये सब कर रहे हैं आसानियां हो गई, उसकी वजह से आम हो गए। तो वो असबाब खुद बखुद उसमें आ गए। कत्ल के असबाब में पैसा है, नाजायज ताल्लुकात हैं, बेईमानियां हैं, दुश्मनियां हैं और न जाने सारी चीजें आ गई। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कत्ल आम हो जाएगा। खुदकुशी कर रहे हैं वो कौन, जो मुसलमान कहलाते हैं। नाकाबिले फहम बात है, एक मुसलमान खुदकुशी कैसे करता है। मैं अपनी बात कह रहा हूं कि मुझे समझ में नहीं आता, क्योंकि वो जानता है कि खुदकुशी करने के बाद दूसरे गुनाह करेगा तो तौबा कर सकता है। खुदकुशी के बाद तौबा की गुंजाइश नहीं है, कबीरा गुनाह है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो जिस तरीके से खुदकुशी करता है कयामत तक वैसे ही अजाब में मुब्तला रहेगा, जहन्नम रसीद होगा। कबीरा गुनाह है, माफ भी हो सकता है, लेकिन अगर हलाल समझकर खुदकुशी की है तो हमेशा हमें जहन्नम में रहेगा, क्योंकि काफिर हो जाएगा। जो हलाल समझकर खुदकुशी करेगा काफिर हो जाएगा कि मेरा ऐसा करना जायज है, और हलाल नहीं समझता है तो कबीरा गुनाह है, अजाब का तो मुस्तहिक होगा। अभी अल्लाह की मशीयत पर मुनसीर माफी मिलती है या नहीं, कब मिलती है। खैर, तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये जो माल का की बेईमानी का मामला है, तरह तरह की बेईमानियां आज आम है। मुसलमानों में नई नई स्कीमें निकलती हैं, लोगों का माल खा के लोग बैठ जाते हैं। गरीब आदमी का हर तरफ से जो है आफत मुसीबत, कीमतों में इजाफा, बेरोजगारी, आमदनी के जराए तंग से तंग तर होते जा रहे हैं, टैक्सेस बढ़ते जा रहे हैं, ये भी अजाब की मुख्तलिफ शक्लें हैं, याद रखिए। अल्लाह ताला ने कौम शुएब के हवाले से हमको बताया कि ये बहुत बड़ी गुमराही और परेशानी है, अजाब को दावत देने वाला गुनाह है। लोगों का हक मारना, नाप तौल में कमी करना, बेईमानी करना, खयानत करना। और जब आदमी माल का रसिया होता है तो दुनियादार बन जाता है, दुनिया के मफाद, दुनिया की मफाद परस्ती जब आती है ना, तो आदमी दीनदारी, आखिरत, दूसरों के लिए हमदर्दी, दूसरों के लिए कुर्बानी, इसार, सब्र, सब मलिया मेट कर देता है। जैसा कि मैंने कहा, यह बहुत बड़ा मरज है, इस पर मुस्तकिल एक अलग से खुतबा होना चाहिए, और आज उसकी बार बार बयान करने की जरूरत है, अपना जायजा और मुहासबा करने की जरूरत है कि आज आप देखें अपने समाज और मुआशरे में कि जैसे हलालो हराम की तमीज लोगों ने खो दी। अल्लाह के सामने जवाब देना, अपने बच्चों को हराम लुकमा, अपने बच्चों को आप हराम लुकमा खिला रहे हैं, तरबियत कर रहे हैं। जब आपका सारा मकसद दुनियादारी हो गई है, पैसा कमाना हो गया है, सब यही सोचे मैं अपने बच्चों को क्या दूंगा। दुनिया में आप दो जो घर बना के देंगे वो हमेशा के लिए होगा, बच्चों के लिए। चलिए आपने दे भी दिया, अब बच्चे नालायक हो तो बड़ी रकम आपने कमाकर बच्चों के तरके में छोड़ी, वो गुनाह के काम में इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको गुनाह में शरीक बना रहे हैं, क्योंकि आपने तरबियत नहीं की, दीन नहीं सिखाया, तौहीद नहीं बताई, तो वो दुनियादार बन गए, आप ही के रास्ते पर चल रहे। अब कुछ ही दिन में नालायक है तो करोड़ों की जायदाद फूंक डाली, और अगर आपने लायक बनाया, सलाहियत दी, तरबियत दी, दीन सिखाया, तो ये यकीन रखिएगा कि अगर मेरा बच्चा मुत्तकी परहेजगार नेक सवाले रहेगा तो अल्लाह तबारक व तआला की नेमत और रहमत उसको हमेशा घेरे रहेगी, कभी जायब और जलील नहीं होगा। दुनिया की दौलत कभी भी अल्लाह दे देगा, बाद रिवायतों में है ना कि अल्लाह तबारक व तआला दुनिया उनको भी देता है जिनको नापसंद करता है, और उनको भी जिन्हें पसंद करता है। फिरौन, हमान, नमरूद, अबू जहल पसंदीदा थे, अल्लाह ने दुनिया उनको दी थी कि नहीं दी थी, दौलत दी थी, हुकूमत दी थी, अख्तियारात दिए थे, तो दुनिया नापसंदीदा लोगों को भी देता है, लेकिन दीन सिर्फ उनको देता है जिनको अल्लाह पसंद करता है। दीन की कीमत पहचानिए, इस नेमत की कदरदानी कीजिए, और हर किस्म की बेईमानी दुनियादारी को अपने दिल से निकाल कर फेंके, अल्लाह वाले बने। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की दावत में यह सबक भी है कि वो कह रहे हैं कि लोगों के नाप तौल में कमी ना करो, वला तबखसु नास अशियाहुम, और लोगों की चीजों को कम करके ना दो, लोगों का हक मत मारो, अल्लाह का हक अदा करो, लोगों का हक अदा करो। खुदगर्जी मफाद फरस्ती ने इंसान को आज सफाक बना दिया,
खूंखार बना दिया, कत्ल करता है, फसाद मचाता है, बस्तियों को तबाह करता है सियासत के नाम पर, अपनी इख्तदार और मनसब को जमाने के लिए दीन और दीन के कवायद को जो है मालिया बेट करता है। आज हम गिर्दो पेश में देख सकते हैं, दूर जाने की जरूरत नहीं है, हम अपने आप को देखें। हमारे नफ्स और अनानियत का तकाजा एक तरफ आया और दीन की का हुक्म, हम किसे तरजीह देते हैं? कदम कदम पर लोग दीन को रौंद रहे। मैंने कहा ना, आज घर घर में आपको मिलेगा हिस्से बकरे का झगड़ा। क्यों ये झगड़ा? हर शख्स चाहता है मुझे ज्यादा मिले, हर शख्स चाहता है वो हक को, हकदार को हक देना नहीं चाहता, तभी तो लफड़ा और झगड़ा है। अगर हकदार को हक देने का मिजाज पैदा हो जाए तो एक घंटे के अंदर जो है मैयत के बाद जो है मामला साफ हो जाए। लेकिन सालहा साल गुजर जाते हैं, दीनदार लोगों के यहां हिस्से बकरे के झगड़े हल ही नहीं होते। दीनदार लोगों के यहां की बात कर रहा हूं, और उनको उलमाए कराम ने रास्ते बता दिए हैं कि इसका इसका हक मार लो, बेखयानत कर लो, हराम खा लो और फला अमल कर लो, साफ हो जाएगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बहुत बड़ी गुमराही है, छोटा मोटा मामला नहीं है। और फिर ये गुमराही, ये हरामखोरी बहुत सारे दूसरे हराम की तरफ ले जाती है, दीन और अल्लाह और रसूल से दूर ले जाती है इंसान को। मैं आगे बढ़ रहा हूं, आगे वला तुफ्सिदु फिल अर्ज़ बादा इस्लाह, और जमीन में जो है उसकी इस्लाह के बाद फसाद ना फैलाओ, लोगों के हक में कमी ना करो, नाप तोल में कमी ना करो, पूरी पूरी दो, और इस्लाह के बाद फसाद ना फैलाओ। मैंने बताया कि जब गुनाह आम होता है तो अल्लाह की रहमत रूठती है, नाराजगी होती है, अजाब आता है, और जब दीन पर अमल होता है तो समाज मुआशरा अमन चैन सुकून से रहता है। यह इस्लाह की कैफियत है। दीन की उसूल की ईमानदारी की जब मुखालफत होती है तो बेचैनी आती है, झगड़े आते हैं, इख्तलाफ आते हैं, एक दूसरे के ताल्लुक से बुग्ज, इनाद, मुखालफत, चाले, साजिशें, इकदाम, और फिर अमन चैन जो है गारत होता है। छोटे पैमाने पर घर के झगड़े, समाज और माशरे के झगड़े, घरों के झगड़े, टोलियों के झगड़े, आज गैंगवार चलती है ये टोलियों के झगड़े, फिर सियासत में गए सियासत के झगड़े, अब मफाद की झगड़े, तो इस्लाह हो जाने के बाद ये फसाद फैलाते हैं जो लोग ये करते हैं। ये आयतें पिछले हफ्ते हो चुकी थी, मैं आगे असल में अगला वाला जुमला जो अगली आयत का है ये पेश करना चाहता था। वला तक्उदु बिकुल्लि सिरातिन तुरीदुना व तसुद्दुना अन सबीलिल्लाह मन आमना बिही व तबगूनहा इवजा, के और तुम हर रास्ते और शाहराह पर, सड़क पर न बैठो के लोगों को डराते धमकाते रहो, और अल्लाह के रास्ते से रोको उन लोगों को जो ईमान लाए और तुम उसमें कजी और खामी तलाश करने लगो। रसूल की तालीम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वालों को ये डराते धमकाते थे कौम के लोग, और उन्हें रोकते थे उनके पास मत जाओ। ये अल्लाह के रास्ते से रोकना काफिरों का ये जो अमल यहां नकल किया है, आप कई मकामात पर कुरान में ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत पेश की तो मुशरिकीन मक्का हर नए आने वाले हाजी मोहतमीर को सियारत के लिए जो लोग आते थे तो उनको रोकते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद नाम का एक शख्स है उसके पास जाना नहीं, उसके पीछे पड़ के वो जादू कर देता है, वो ऐसा कर देता है, उसके दीन को इख्तियार कर लोगे बाप दादा के दीन से फिर जाओगे, वो गुमराह कर देगा, बेदीन बना देगा, रोकते थे। ऐसे ही अल्लाह ने बताया कि कौम शुएब के लोग काफिर मुशरिकीन कौम हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के पास जाने से लोगों को रोकते थे, जाना नहीं, डराते धमकाते थे, तो उनकी दावत को कबूल करने से रोकते थे। और रास्तों में बैठ कर रोकना, एक तो ये कि दीन हक से रोकने के माना में है, और कुछ माना मैंने बताया था कि लोगों की लूट मार करना, लोगों से ऐठना, माल ऐठने के लिए अलग अलग तरीके इख्तियार करना, सताना, परेशान करना, मजाक उड़ाना वगैरह वगैरह। हमारे यहां भी आज लोग रास्तों में बैठ के लोगों का मजाक उड़ाते हैं, तो हर रास्ते पर बैठ के इस किस्म की हरकतें ना करो, और जो ईमान लाया है उससे ना रोको। आगे अल्लाह ने फरमाया कि जो ईमान ला रहा है तो उससे डरा धमका कर उसको रोको, और फिर अल्लाह के रास्ते, अल्लाह के दीन में कजी एवाजा, कजी तलाश करने लगो। ये भी एक तफसील का मतकाजी है, वक्त नहीं है कि अल्लाह के दीन में खराबियां ढूंढना। आज जितने भी बातिल मजहब के लोग हैं ना, यहूद, नसारा, हुनूद, मुसलमानों के जितने दुश्मन हैं, और उनके जो एजेंट उनके मुआफिक मुसलमानों में है, शिया, रवाफिज,
सूफिया, आप उनको देखें जो अहले बिदत हैं, गैर मुस्लिम इस्लाम में और मुसलमानों में जो अहले बिदत हैं वो अहले सुन्नत के दीन और तरीके और मनहज में जो है कजी ढूंढते हैं। अरे तुम वो हदीस कहते हो, वो हदीस तो अकल में नहीं आती, साइंस वाले इस पर ये इतराज करते हैं, वो तो कुरान से टकराती है जबकि सही हदीस है, अकल खुद नहीं है, इल्म नहीं है, बिला वजह कहते हैं समझ में नहीं आया और कह दिया कुरान से टकरा। कोई सही हदीस कोई कुरान की आयत से टकरा नहीं सकती, या तो नासिख और मनसूख वाला मामला होगा या समझ के फिर होगा। हदीसें सही हदीसें आपस में नहीं टकराती, खैर वो एक अलग मौजू है, मैं उसमें जाऊं तो वक्त और दरकार होगा। तो ये जो इतराजात पेश करते हैं ना, यानी ये वाकया कैसे हुआ, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये हदीस बयान कर रही हैं, ये तो अकल में नहीं आती, ये तो शर्म हया के खिलाफ है, फला चीज जो है वो नहीं है, फला चीज ये नहीं। ये कजी तलाश करना है कि खामियां ढूंढकर, आजकल कुछ नए नए अल्लामा लोग पैदा हुए हैं ना, जाहिल अल्लामा, वो सहाबा कराम में कीड़े निकालते हैं, तमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर तनकीद नक़्द करना, पहले भी थे कुछ लोग गुमराह, ये रवाफिज करते थे, आजकल अहले सुन्नत में ऐसे जाहिल पैदा हो गए, सलमान हुसैनी साहब, मिर्जा पाकिस्तान वाला, हाँ ये उन रवाफिज के एजेंट बनकर अहले सुन्नत वल जमात के मुत्तफ़ा अकीदे जो कुरान हदीस इजमाए सहाबा इजमाए सलफ पर मुश्तमिल है, कि किसी एक सहाबी की अगर आपने तौहीन की तो आप अहले सुन्नत वल जमात के तरीके पे नहीं है, कुरान हदीस के मुखालिफ है, अकीदे के सही अकीदे के खिलाफ है। ये खले खुलेआम बयान कर रहे हैं, लोग इनकी अकीदत बयान करते हैं। अभी आ रहा है मुहर्रमुल हराम, फिर से वो क्लिप्स और वो तकरीरें जो है आम होगी और आम जाहिल आदमी नौजवान इसके पीछे भागेगा, अरे वो तो ऐसा कह रहे हैं, अमीर मुआविया ऐसे थे वैसे थे, फला साहबी पर ये तनकीद, फला पर ये कजी तलाश करके तारीख के कुछ वाकयात को तोड़ मरोड़ कर, और बशर थे इंसान थे, हम कहते हैं सहाबा कराम सबके सब आदिल थे, सबके सब अल्लाह के पसंदीदा थे, सबके सब महबूब पसंदीदा थे, अल्लाह और रसूल ने सबको तादील की सर्टिफिकेट दी है, लेकिन उनसे हम ये नहीं कहते कि सबके सब मासूम थे, उनसे कोई गलती खता नहीं हुई, अगर हुई भी है तो या तो वो इज्तिहादी खता है नंबर एक, और अगर नहीं तो उनकी गलतियां ऐसे है जैसे उनकी नेकियों के सामने, जैसे समंदर के सामने चंद कतरा, उनकी नेकियां समंदर है, उनकी गलतियां कतरा। ये हमारा अकीदा है जो मैं बयान कर रहा हूं, ये अहले सुन्नत वल जमात का मुत्तफा, इसके मुकाबले में हमारे यहां शुकूक शुबात फैला जाते हैं, एक तो वो है। उसके अलावा अहले बिदत देखिए कुरान और हदीस के मसलक में कजी तलाश करते हैं, अरे इसमें तो ऐसा है, ये लोग तो बुजुर्गों को नहीं मानते अहले हदीस, ये तो फला की शान में तौहीन करते हैं, ये हजरत उस्मान की दूसरी अजान को बिदत कहते हैं, कोई अहले हदीस नहीं कहता, कह सकता भी नहीं, और अगर कहेगा तो अहले हदीस नहीं होगा। किसी साहबी को कोई अहले हदीस बिदती कह दे, मुझसे एक आलिम ने सोलापुर में गुफ्तगू की, हनफी आलिम साहब ने, बड़े साहिब इल्म आदमी थे, तो मैं हंसने लगा, मैंने कहा कि आवाम जब कहते हैं तो बात समझ में आती है कि उनको इल्म नहीं, आप तो साहिब इल्म आदमी, आप ये इधर एक तहरीर और एक तकरीर आप बता दीजिए किसी अहले हदीस आलिम की जिसने किसी एक साहबी को बिदती कहा हो, एक तहरीर। मैंने कहा मेरा दावा है, हम ऐलान करूंगा तकरीर स्टेज में कहूंगा यह अहले हदीस हो ही नहीं सकता, क्योंकि मनहज उसूल के खिलाफ है ये। वो हैरत ज्यादा रह गए, मैंने कहा बड़े बड़े उलमा इसी को दोहराते चले आ रहे हैं, अहले हदीस जवाब देते हैं, सुनने को तैयार ही नहीं है, क्योंकि ये कजी तलाश करके लोगों को भटकाया जाता है कि देखो ये बुरे हैं, सही लोगों को गलत बताया जाता है, और आम आदमी इत्मीनान करता कह रहा है मौलाना साहब बोल रहे तो गलत कैसे हो सकता है, कुरान की आयत हदीस पर उतना यकीन नहीं रखते बहुत सारे लोग जो अपने मौलाना साहब पर रखते हैं। ये कजी चली आ रही है तो कजी तलाश करते हैं, यही कौम अहले बातिल का ये मिजाज रहा है, जिसके अंदर जितना बातिल होगा, जब हक से सामना होता है ना अहले बातिल का, तो वो हक को रद्द करने के लिए यही करते हैं, पहले कि हक में कमी कजी कमजोरी कुछ ऐसे पहलू तलाश करते हैं जिस पर एतराज किया जाए। अब हम और आप मुसलमान हैं, जानते हैं आज गैर मुस्लिम दुनिया ये समझती है कि इस्लाम इंतहा पसंदी की तालीम देता है, हम जानते हैं कि अमन सुलह आश्ती इंसाफ के कायम करने की तालीम जैसी इस्लाम में है दुनिया के किसी मजहब में नहीं है, ये हमारा अकीदा है, यकीन है बिल्कुल गहराइयों तक। वो कहते हैं कि औरतों पर जुल्म होता है इस्लाम में, हम जानते मानते हैं कि इस्लाम ने जितना हक जितना तकद्दस और इज्जत औरत को दिया है दुनिया के किसी मजहब ने ना दिया है ना दे सकता है, वो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर, लेकिन वो और कुछ समझते हैं, तलाक निकाह और दूसरे बहुत सारे मामलात में
बहुत सारे उमूर में वो जो इतराजात करते हैं ये मुसलमान जानते हैं कि वो उनकी जहालत है, लेकिन बाज मरतबा ऐसा होता है कि हमारे यहाँ मुनकरीन हदीस, उनके एजेंट और ऐसे कुछ तजद्दुद पसंद लोग, लिबरल लोग इस्लाम में खोट खामी तलाश करने की कोशिश करते हैं, कह रहे ये तो गलत है, एक आदमी चार शादी कैसे कर सकता है, हालांकि यहाँ कितने करते हैं लेकिन इजाजत है, उस पर बहस करते हैं। चार शादियां नहीं कर सकते उनके यहाँ, ये बहुत लंबी चौड़ी बहस चलती है, लेकिन चार की बजाय आठ और दस और बीस जो है वो महबूबाएं माशूकाएं रख सकते हैं, नाजायज ताल्लुकात रख सकते हैं, कहबा खाने और जिस्म फरोशी के अड्डों की इजाजत और लाइसेंस दिए जाते हैं हुकूमत, उस पर कोई इतराज नहीं करता, जबकि वो गंदगी के मराकिज है उसको खत्म करना चाहिए, वहां फलसफे झाड़े जाते हैं कि अगर ये नहीं होंगे तो समाज में जेना होगा, वो है तो बढ़ रहा है, आप उसको फरोख दे रहे हैं, बिल्कुल अकल उलट गई, जहां हक दिया जा रहा है औरतों को वहां इतराज कर रहे हैं, और हिंदू मजहब की औरतों के साथ क्या क्या हो रहा है, कहीं बेची जा रही है, कहीं मुश्तरका शौहर पे तकसीम की जा रही है, कहीं उनको हिस्से बकरों से महरूम किया जाता है, उस पर कोई बात ही नहीं करता। जैन मजहब, ईसाई मजहब, और उनमें अगर आप औरतों के बारे में जानेंगे तो हैरत ज्यादा रह जाएंगे। जैन मजहब का एक फिरका कहता है कि औरत को निजात मिल ही नहीं सकती मरने के बाद, फिर जन्म लेके जब मर्द बनेगी तब निजात मुमकिन है, औरत के लिए निजात ही नहीं है, औरत दीन की ये मजहब की हिंदू धर्म में तालीम हासिल कर ही नहीं सकती। खैर ये दूसरा मौजू चला जाए, तो जिनके यहां कजियां ही कजियां हैं, खराबियां ही खराबियां हैं, वो इस्लाम और अहले इस्लाम को रद्द करने के लिए कजी तलाश करते हैं। लेकिन एक बात गौर कीजिए कि जितनी मुखालफत इस्लाम की दुनिया में होती है, हो रही है, ये अंबिया की जिंदगी से होती चली आ रही है, अगर उसका 10% बल्कि 5% दूसरे मजाहिब की मुखालफत होने लगे ना तो वो दुनिया से मिट जाएंगे। इस्लाम की हक्कानियत है कि मुखालफतों के बावजूद पनपता है, ये फलसफा अच्छे अच्छे लोग हमारे यहां समझते नहीं। गलत मौकिफ पर रहकर अगर आप हक की और सच्ची बात की मुखालफत करेंगे तो हक को कभी खत्म नहीं कर पाएंगे, दबा सकते हैं आरजी तौर पर, आप अपने हक को तसल्ली दे सकते हैं गलत काम करने के बाद, ये आरजी खुशी हो सकती है, लेकिन हक कभी, अल्लाह तबारक तआला का फैसला है कि हक को गालिब करेगा सच्चाई को। शर्त यह है कि अहले हक हक पर कायम रहे, तकवा परहेजगारी पर कायम रहे, तो दुनिया की कोई ताकत इनको मिटा नहीं सकती, ये हमारा अकीदा है, कुरान हदीस का वादा है। आगे हम बढ़ते हैं कि ये अल्लाह के रास्तों पे जो बैठते थे, यहां मेरे सामने जो तहरीर है उसका कुछ हिस्सा मैं पेश कर रहा हूं कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कौम को इन आमाल से जो है मना किया, डराया, जो बहुत बुरे आमाल थे, कुफ्र शिर्क से मना किया, नाप तौल और हकूक में कमी करने से मना किया। हाँ, और इस सिलसिले में वो कहते हैं सूरह हूद की आयत यहां नकल की इन्होंने कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा बकियतुल्लाह खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, अल्लाह का बकिया है। अल्लाह का बकिया क्या है, यहां वजाहत है, कुछ लोगों ने तर्जुमा किया कि अल्लाह तबारक तआला की जानिब से दी हुई बचत, मोहम्मद जूनागढ़ी साहब ने तर्जुमे में कि अल्लाह का वो माल जो हलाल है और नफे में तुमको मिल रहा है, यही उसकी तशरीह के हिसाब से सही है। आगे यहां भी वही तशरीह की गई है कि अल्लाह ताला तुम जो धंधा कारोबार करते हो उसमें जो तुमको हक हलाल का मिलता, हाँ, बकियतुल्लाह खैरुल लकुम, वो बचने वाला नफा मुनाफा जो हलाल है वो तुम्हारे लिए खैर भला है, इन कुन तुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो, अगर तुम मानने वाले हो, अभी ईमान तो लाए नहीं थे इसलिए मोमिनीन का माना यहां ये भी कर सकते हैं कि अगर बात को मानने वाले हो तो गौर करो कि जो अल्लाह तुमको जायज और हलाल तरीके पे जो बचत दे रहा है, नफा दे रहा है, वही तुम्हारे लिए बेहतर है। वमा आना अलैकुम बिहफीज, हाँ मैं तुमको ये बता दे रहा हूं लेकिन मैं कोई तुम पर मुहाफिज दारोगा नहीं, निगहबान नहीं हूं कि तुमको जबरदस्ती करूं, ये तो मैं तुम तक दावत और तबलीग का काम करके पहुंचा रहा हूं। यहां बड़ी अच्छी बात कही शेख उस्मान साहब ने कि अहले इल्म बकियतुल्लाह की तफसीर में कहते हैं कि जो मुनाफा बच जाए, जायद हो जाए, वो मुराद है, अगरचे वो मुनाफा कम हो, हाँ ये बहुत बड़े मुनाफे से बेहतर है उस मुनाफे से जो हराम। ये सबक याद कीजिए, आज हमारे कौम के फर्द फर्द को, छोटे बड़ों को, अवाम ही नहीं खवास को भी पढ़ाने की जरूरत है, वो कितनी मालूमात रखते हो लेकिन अमल उमल नहीं करते, कोई सियासत में है तो वो हराम खोरी कर रहा है, कोई इदारा चला रहा है तो वो हराम खोरी कर रहा है, कोई कारोबार कर रहा है तो वो हराम खोरी कर रहा है, जिसको जहां बस मिल रहा है
और उसी का नतीजा है कि हमारे ऊपर ऐसी हुकूमत बन गई है जो कीमतें बढ़ा रही है, मुख्तलिफ परेशानियां डाल रही है, नए नए टैक्सेस डाल रही है, और कोई रहम मुरव्वत नहीं है, क्योंकि हम किसी पर मुरव्वत नहीं कर रहे हैं। तो हमारे ऊपर अल्लाह ऐसे आदमी को, ऐसी हुकूमत को मुसल्लत कर दिया है जो हम पर रहम मुरव्वत नहीं करती। तो ये कह रहे हैं कि थोड़ा माल नफा जो हलाल हो ये बेहतर है ज्यादा माल से जो हराम हो। लायस तबिल खबीस हो व तयिब वलो आजबा का कसरतुल खबीस। इन्होंने एक दूसरी कुरान की आयत को पेश किया सूरह मायदा की कि खबीस और तयिब यानी गंदा और पाकिजा दोनों बराबर नहीं हो सकते। अगरचे तुम्हें गंदे और खबीस माल की या खबीस चीज की ज्यादती तुमको अच्छी लगे, ये तो बहुत है, तो गंदी चीज कितनी भी हो जाए वो गंदी है, खराब है, नापसंदीदा है। आगे कह रहे हैं आगे नतीजा, और ये सबक रहना याद रखें कि हलाल माल अगर से कम हो ये खैर है, पायदार है अल्लाह जल्ला वाला के नजदीक, हराम माल के मुकाबले में चाहे वो माल कितना भी हो। हाँ, अल्लाह अजल फरमाता है सदका, अल्लाह सूद को मिटाता है और सदकात को बढ़ाता है। आज हमारे यहां मैं सिर्फ एक दो जुमले बयान करूं, लोग कहते हैं, कई लोग ये कहते हैं अरे ईमानदारी से करेंगे, पिक फनी नहीं चोरी करेंगे, या ये नहीं करेंगे वो नहीं करेंगे तो तरक्की कैसे करेंगे। तो अब ये उनकी बात सही है कि कुरान की बात सही है, बताइए। लोगों ने अपने दिन नमाज पढ़ते हैं, फजाइल पे अमल करते हैं, जिक्र अज़कार करते हैं, लेकिन कुरान हदीस के खिलाफ फलसफा क्या बघारते हैं कि चोरी नहीं करेंगे पिक फनी में, या बाज जगहों पर हाथ ना बताएंगे, हाथ की सफाई ना करेंगे तो तरक्की नहीं करेंगे। या उनके दिमाग में यह है कि तरक्की ज्यादती बेईमानी के रास्ते से ही मुमकिन है, ईमानदारी से नहीं आएगी। और कुरान कह रहा है कि अल्लाह सूद को मिटाता है, सदकात को बढ़ाता है। कुरान कहता है कि खबीस और तय्यिब एक नहीं हो सकते। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अगर तुम ईमानदारी से काम करोगे तो अल्लाह ताला तुमको कसरत और बरकत देगा, और बेईमानी करोगे, माल बेचने में आयत छुपाओगे तो अल्लाह ताला उसमें उसकी बरकत को मिटा देगा। तो अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि बेईमानी से बरकत मिट जाती है, ईमानदारी से बरकत आती है, और हम कहते हैं कि बेईमानी करने से तरक्की मिलती है। हम मुसलमान हैं, अगर मुसलमान हैं तो अल्लाह और रसूल की मुखालफत करते हैं कदम कदम पर, और ये सबसे अहम बात। उसके बावजूद दावा यह कि हम अल्लाह के रसूल सल्लम से मोहब्बत करने वाले दीनदार अहले हक जन्नती सुफीद पोश, ये बड़ा कमाल है। मैं अक्सर कहता हूं फराज सारे के सारे लोग ऐसे ही नजर आते, जिसकी दुम उठाए गोबर, कोई अच्छी बात नहीं है, ये अल्लाह के अजाब को दावत देने वाली बात है। अगर ये बेरोजगारी मंदी और फला जो हो रहा है ना, ये बहुत छोटे छोटे अजाब हैं। कोरोना की वबा और फला जो हमने बहुत, किसी की साजिश हो, कोई सबब हो, अल्लाह की मशीयत के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता, सब अल्लाह की तरफ से। और अगर पत्ता भी अल्लाह की मशीयत से नहीं हिलता तो बीमारी की वबा फैली अल्लाह की मर्जी से, बेरोजगारी है अल्लाह की मशीयत से, कीमतों में इजाफा और महंगाई है अल्लाह की तरफ से, बेरोजगारी और परेशानी तंगदस्ती आ रही है अल्लाह की तरफ से। क्यों आ रही है? झगड़े लफड़े मुखालफतें उलझने परेशानियां एक दूसरे के खिलाफ इनाद, ये जिसने हमारी जिंदगी को अजीरन कर रखा है, और हम दिखावे में करते हैं कि बहुत सुख से है, बहुत भारी है। एक नशेबाज आदमी, नौजवान जो कत्ल कर रहा है, चोरी कर रहा है, नशा कर रहा है, वो दिखावा ये करता है कि मैं बहुत बड़ा इंसान हूं, घमंड का मुजाहरा करता है, हालांकि अंदर कुछ नहीं है, खाली डब्बा है। किस बात पर घमंड है? कौन सी ताकत हुआ था? फिरौन से ज्यादा ताकतवर हो गए या नमरूद हामान अबू जहल से ज्यादा जथे वाले हो गए? किस बुनियाद पर घमंड है? और कौन सी ऐसी ताकत आ गई कि अल्लाह के अजाब से अपने आप को बचा सकते हो अगर अल्लाह ने अजाब चाह? तो ये कह रहे हैं कि माल कितना भी हो जाए, अगरचे अगर थोड़ा माल है हलाल है तो वो बेहतर है। किनात कीजिए, हलाल पर इत्तेफा कीजिए, और मिजाज बना लीजिए कि हलाल के सेवा ना खाएंगे ना घर वालों को खिलाएंगे, अल्लाह भूखा नहीं सुलाएगा। जितनी रोजी लिखी है एक दाना भी छोड़े बगैर हम मर नहीं सकते, जो अल्लाह ने लिखा। अब हमारे ऊपर मुनासिब है कि वो लिखा हुआ दाना हम हलाल तरीके से कमाते हैं या हराम से। और ये मिजाज जब बिगड़ गया तो आज समाज में देखिए हराम खोरी आम। मैंने इससे पहले कहा था, लोग लीडरों को गाली देते हैं, लीडर कहते हैं कि भाई वोट देने वाला भी तो बगैर पैसा लिए हुए वोट नहीं देता। हमारे घर, अब हमारे समाज की औरतें खवातीन कहती हैं कि वोट देंगे कितना पैसा दोगे, दो दो लीडर से सौदा कर रहे हैं, वोट एक को देना है, दोनों से पैसा लेते हैं। हलाल है, जायज है,
क्या मिजाज बन गया कौम का, और थोड़ा चंद टके ले लेते हैं, 5 साल परेशान लोगों के सामने रोना गाना। तो जब आप बेईमानी कर रहे हैं, जब आप दीन और उसूल को ताक में रख रहे हैं, तो अल्लाह की रहमत बरकत और मदद की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? आम मिजाज। अब बेईमानी करने के लिए, माँ बाप दीन की खिदमत के लिए जिनके पास वक्त नहीं है, अच्छे काम के लिए आप बुलाएं, हमारे समाज में लोगों को टाइम नहीं मिलेगा। दरसे कुरान दरसे हदीस में आपको बहुत कम लोग मिलेंगे। दुनियादारी का, मौसीकी का, नाच गाने का, ढोल ताशे का, मुशायरे का प्रोग्राम हो तो भीड़ टिकट नहीं मिल रहा है, भीड़ रहेगी। लोगों की गइबत चुगलियां प्लानिंग करने के लिए लोगों के पास बहुत वक्त है। उसके घर में ऐसा चल रहा है, उसका मामला ऐसा है, वो तो ऐसा है, उसकी फला खामी है। अल्लाह ताला ने आपको हिसाबो किताब वाला काम सौंप दिया, जो मैदान महशर का था वो आपको दे दिया है। लोग ऐसा करते हैं, अपने घर में क्या हो रहा है, हम क्या कर रहे हैं नहीं मालूम, खबर नहीं। और जैसे आप दूसरे के घर की बात कर रहे हैं, आपकी घर की बात कोई दूसरा करे आपको बुरा लगता है, तो होगी ना। हमारा समाज पूरा का पूरा इसी दलदल में, गंदगी में भरा हुआ नजर आता है, कीचड़ में। सबको दूसरों की फिक्र है, दूसरों का ख्याल है, गलतियां भी दूसरों में नजर आती है, मुझे क्या करना है ये कोई नहीं सोचता। जमात के लोग ऐसा नहीं करते, फला उलमा और मौलाना ऐसा नहीं करते, चलो वो नहीं करते मान लिया, आपको जो करना है आप करते हैं क्या? तो ऐसे ही बोलिए, मुझको जो करना है मैं नहीं करता, मैं बहुत बुरा आदमी हूं, मेरे अंदर फला फला बुराई है। कोई है ऐसा तुरंत मुहासबा करने वाला? आप अपने मुखल्लफ हैं, दूसरों के नहीं। तो इस चीज ने, दुनियादारी ने इंसान को इतना गाफिल आज बना दिया है, बेहिस बना दिया है, कि कदम कदम पर दीन की मुखालफत हो रही है, लेकिन आदमी जो है वो अपने मस्ती में रहता है। आगे मैं यहां इन्होंने निकात की शक्ल में बयान किया है कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की दावत देने के तरीके, ये कौम और कौम की बात थी, हाँ, उन्होंने कौन कौन सा तरीका इख्तियार किया वो हमारे लिए दर्स है। तो शुएब का किरदार और अखलाक और उनकी दावत का अंदाज उसलूब है, तो ये 8-9 तरीके इन्होंने बयान किए, एक एक दो दो लाइन में और कुरान की आयतों की तरफ इशारा करके। लेकिन अब वक्त ज्यादा हो गया है, मैं यहां सिर्फ एक चीज की और वजाहत कर दूं कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, आइंदा हफ्ता इंशाल्लाह इसको हम पूरा करेंगे, एक और अभी बहुत सारा बात यह है कि हजरत शुएब ने जब दावत दी तो कौम के लोगों ने रद्द अमल कैसा जाहिर किया, फिर अंजाम क्या हुआ, और इसमें क्या हमारे लिए इबरत का सामान है, इंशाल्लाह आइंदा हफ्ता। यहां सिर्फ एक छोटी सी वजाहत ये कि हमारे यहाँ ये बात मशहूर है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से, उनके हाथ से गलती से कत्ल हो गया और आपने हिजरत की मदियन की तरफ, मिस्र से जब मदियन गए, सब नबूवत नहीं मिली थी, तो जिस आदमी के घर ठहरे और जिनकी बेटी से शादी की, कुछ लोग कहते हैं कि वो शुएब अलैहिस्सलाम। अवाम तो अवाम, खवास में भी ये बात मशहूर है। जैसे मैंने देखा कि शेख अब्दुल रहमान किलानी तहसीरुल कुरान में लिखते हैं कि ये बुजुर्ग, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक्य का जिक्र किया तो कहा कि ये बुजुर्ग वही हजरत शुएब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर शुएब अलैहिस्सलाम, ये वो कहते हैं और ये बात मशहूर है। लेकिन अहले तहकीक ने जो दलीलें दी और उसकी बुनियाद पर राजेह कौल सही बात बताई कि वो शुएब अलैहिस्सलाम नबी नहीं थे, ये पैगंबर नहीं थे, उसकी 2-3 दलीलें दी। अल्लामा इब्ने कसीर और कई मुफस्सिरीन ने कहा कि अगर वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम होते तो कुरान जरूर उनके नाम का जिक्र करता जब वाकया बयान किया, या फिर कम से कम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते, लेकिन ऐसा कोई जिक्र नहीं है। शेख अब्दुर्रहमान बिन नासिर असादी ने कई वाकयात के तनाजुर में कई इस्तदलाल किया कि अगर ये शुएब अलैहिस्सलाम नबी पैगंबर होते तो आप गौर कीजिए कि जब कौम शुएब तबाह की गई, जब कौम शुएब तबाह की गई, तो उनकी तबाही के बाद जो लोग हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के साथ बचे हुए थे वो मोमिनीन थे, जो काफिर थे वो सबके सब खत्म हो गए, ये ईमान वाले थे। अब मदियन में जो ईमान वाले थे अगर वो जिंदा है, उनकी नस्ल है, तो ये कैसे मुमकिन है कि उसी पैगंबर को जिस पर ईमान ले आया कौम के लोग, उनकी 2 बेटियां बकरियां लेकर खड़ी हैं, दूसरे लोग अपनी बकरियों को पानी पिला रहे हैं और वो खड़ी हैं, जो सूरह कसस में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक्य में है ना, कि जब वहां पहुंचे तो देखा कि पानी पर जो है वो दूसरे लोग बकरियां अपनी बकरियों को पानी पिला रहे, 2 लड़कियां अलग खड़ी हैं, जवान लड़कियां, उनसे वजह पूछी तो कहा कि हमारे वालिद बूढ़े हैं, कोई मर्द नहीं है, हाँ, और जब तक कौम के लोग पानी ना पिला ले हम नहीं पिला सकते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुद उनकी बकरियों को, सफर से आए हैं, थके हुए हैं, परेशान हैं, लेकिन मदद कर रहे हैं, उनकी बकरियों को पानी पिलाया, और फिर उसी की बुनियाद पर एक बच्ची आई, कहा हमारे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपको, आपकी मेहनत, आपने जो हमको पानी पिलाया उसका मुआवजा दे।
घर गए और फिर उसके बाद मामला आगे बढ़ा और शादी हुई, आप जानते हैं। तो ये अब्दुल रहमान बिन नासिर सादी कहते हैं कि पैगंबर की बेटियों को बकरी के दूध से दूध पिला, बकरी बकरियों को पानी पिलाने से रोककर अपनी बकरियों को पिला, ये मुमकिन नहीं है। अहले ईमान अपने नबी की बेटियों के साथ ऐसा नहीं कर सकते। और फिर वो इंतजार में है, कोई और दूसरा नहीं उनकी मदद कर रहा है, बाहर से तो मूसा अलैहिस्सलाम पहुंच के मदद कर रहे हैं। तो शेख अब्दुल रहमान ने कहा कि यह भी इस बात का इशारा करने वाला करीना है कि वो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम पैगंबर नहीं है। हाँ। और फिर शेख उस्मान बिन मोहम्मद अल खमीस ने कहा कि ये हजरत शुएब और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान अगर हजारों नहीं तो सैकड़ों साल का फर्क है। अल मौसुआ में ये तफसील बयान की बाग उलमा से कि 400 सालों से ज्यादा का फासला है। हजरत शुएब का जो वाकया, जो मामला जमाना है, कुरान की आयत है जो हम अगले हफ्ते पढ़ेंगे, आज नहीं पहुंच सके, पहुंचना था। कुरान ने खुद कहा वमा कौम लूत मिनकुम बिबईद, हजरत शुएब ने जो नसीहतें की, जो धमकियां दी, जो उनको तंबीह फरमाई, उसमें मिसालें पेश की कि कौम आद, कौम सालेह और कौम नूह को जो जैसे अजाब पहुंचा, तो मेरी मुखालफत में तुम भी ऐसी हरकत ना करो कि तुमको भी वैसे ही अजाब पहुंचे। और फिर आखिरी जुमला है उस आयत का वमा कौम लूत मिनकुम बिबईद, कौम लूत तुमसे कोई दूर नहीं है। दूर नहीं है का मतलब एक तो ये कि उनका शहर उनके शहर से दूर नहीं था, सदूम कौम लूत की बस्ती थी और ये मदियन, ये दोनों बहुत करीब है। दूसरी बात कि जमाने के एतबार से भी ये दूर नहीं थे, बहुत करीब का जमाना है। शेख मोहम्मद उस्मान ने कहा कि सूरह हूद में, सूरह आराफ में, सूरह शुआरा में आप देखेंगे कि जहां अंबिया के वाकयात का जिक्र है, वहां हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वाकये के फौरन बाद ही हजरत शुएब का वाकया है। ये इसलिए भी कि जमाने के एतबार से भी ये एक दूसरे के फौरन बाद में थे। और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम कब तबाह की गई? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में। हजरत इब्राहिम जब कौम लूत को तबाह करने के लिए दो फरिश्ते हजरत इब्राहिम के पास पहले आए, कुरान ने दो कई मकाम पर नकल किया, सूरह हूद में, सूरह जारियात में और कई मकाम पर। तो उन्होंने पूछा किस लिए आए हो हजरत इब्राहिम ने, तो कहा कि लूत की तरफ भेजे गए हैं, उनको ऐसा ऐसा आजाब देना है। हजरत इब्राहिम ने उनसे मुनाक्षा किया, अल्लाह ताला ने उनको कहा कि इब्राहिम इससे बाज आ जाओ, ये अल्लाह का फैसला है जो हो चुका। देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम सिफारिश कर रहे हैं, नहीं चली। अल्लाह का फैसला किसी नबी की सिफारिश से भी नहीं बदलेगा, दुनिया में भी कुरान में ये मिसाल पेश की है। तो खैर उसके बाद हजरत इब्राहिम के जमाने में ही कौम लूत तबाह हुई और उसके कुछ ही मौके के बाद हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का ये वाकया पेश आया। और उनके और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान 400 सालों से ज्यादा फासला है। कुछ लोग कहते हैं कि हजरत शुएब की भी बहुत लंबी उम्र थी, शेख उस्मान ने कहा कि इसकी कोई दलील नहीं है कि हजरत शुएब की इतनी लंबी उम्र थी। ये चंद बातें और फिर उनकी दावत, उनके सामने मुखालिफिन का किरदार और नतीजा इंशाअल्लाह आइंदा हफ्ता देखेंगे, अगले खुतबे में जब भी हो। अल्लाह तबारक तआला हमें खैर की तौफीक अता फरमाए, दीन को समझने और उसे जाहिरन बातिनन कबूल करने की तौफीक दे और उसकी बरकत से दुनिया और आखिरत में कामयाबियों से नवाजे। अकूल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम सलाम मुस्लिमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद, बारकल्लाहु लना व लकुम फिल क़ुरआनिल मजीद व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयतिल अज़ीम लकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुम मलिकुम बर्रुन रहीम।